Namaskar, good morning to all of you. Welcome to the free lecture series on electromagnetic field theory. Here now we are going to start the lecture number 3.4, which is basically focused on the magnetic field due to a state conductor of finite length. Here the length is finite, that means we are having the length having the magnitude. In the last lecture we have discussed about the infinite length, but in this lecture we are going to about the finite length. So let us draw this system. This is having the finite length, which is basically like this. This is the finite length, which is having a small bar. And let us suppose it is placed in the z axis. Okay. Like this. And at a particular point P, we have to find the magnetic field intensity or the magnetic field density. P or H we have to calculate. So let us suppose, to calculate this magnetic field intensity, we have to assume a small element that is called the current element DL, and we are assuming the current is flowing like this fashion. This is the current, and this is placed in z axis, this is in the y axis, this is in the x axis. So the distance from element DL to the point P is like this. This is the point P, and let us suppose this point is having a distance of r from the origin and a distance of capital R from the current element DL, and it is having distance z from the origin. Okay. This thing we have already done in the last lecture for the infinite element, but same process will be repeated in the for the finite element. These are the two limitations of this element. This is the limitation 1 and the limitation 2. This is ending point and starting point, and we will come to it after some time. We know that, hum jante hain ki is element se is point P par magnetic field intensity ka ek formula humne derive kiya tha last class mein. Us formula ka kisi bhi particular point P par at a distance r is tarike se aata hai, dH, the vector quantity, the current, the length dl, the cross product of the ar, ar wo unit vector hai jahan par wo point bhi rakha hua hai, divided by the 4 pi r square. So ar kahan hoga, this is the ar jahan pe direction ban rahi hai, this is the ar like this z, this is. Agar hum ar aur dl ki value nikal lete hain, then we can able to find the dh vector. हम जानते हैं कि अगर इस पाथ में मैं बात करूं, दिस इज जेड वेक्टर, दिस इज आर वेक्टर, दिस इज द स्मॉल आर वेक्टर. सो द जेड वेक्टर प्लस द आर वेक्टर इज इक्वल टू द स्मॉल आर वेक्टर. क्लियर? अगर मैं आर वेक्टर की वैल्यू निकालता हूं, तो आर वेक्टर इक्वल टू माइनस ऑफ द जेड वेक्टर प्लस द स्मॉल आर वेक्टर. दिस आर वेक्टर इज नथिंग बट दिस शुड बी माइनस. This is a vector quantity, it's having the magnitude and direction. So its magnitude is z, having direction in the upward direction of the z direction. So it should be a z cap plus this r vector is also having the magnitude and direction in basically ar. And this is having the a z cap. So it should be r ar cap. Hum jante hain ki ar cap is equals to the r vector divided by the r vector ka mod. R vector nikal chuke hain, should be minus z, this is a z cap plus r ar cap divided by, and this modulus of this r vector we are having the z square plus r square like this. Okay, so apne paas ar cap ki value aa chuki hai, aur agar main dl vector ki value bhi nikal deta hu, तो इन दोनों का जो क्रॉस प्रोडक्ट होगा मुझे मुझे क्या दे देगा, डी एच वेक्टर. तो हम जानते हैं डी एल वेक्टर इज नथिंग बट ए वेक्टर क्वांटिटी विच इज अलोंग द जेड डायरेक्शन. सो दिस इज द डी एल हैविंग द स्मॉल मैग्नीट्यूड, इज हैविंग द मैग्नीट्यूड डी जेड, एंड इट इज अलोंग डायरेक्शन ऑफ डी ए जेड कैप. सो डी एल इज हैविंग डी जेड ए जेड कैप. पुट दिस ऑल द वैल्यूज ऑफ डी एल वेक्टर एंड ए आर वेक्टर इन द इक्वेशन 1, देन वी कैन इजिली फाइंड आउट the magnitude of the dH vector. So take another page to solve this. Till now we have seen that this is the dH k
cap, which is equals to the current element, the dl vector cross a r cap, and it should be a 4 pi r square. This is equation number 1. Now, dl vector cross a r cap should be equals to, we have already solved in the last lecture, so it should be coming out, I think it should be r dz a phi direction divided by d r square plus z square to the power root. Put this value in this equation, then dh vector is equals to I, it should be r dz a phi cap divided by r square plus z square to the root. It should be the whole square to the 4 pi, and it should be r square plus z square to the power. On solving it, it should be the d h vector, it should be the r dz a phi cap divided by 4 pi, it should be r square plus z square to the power 3 by. Consider this equation number. Okay. Till now we have already discussed in the last lecture. So now we have to think about how we can cover this entire range. This entire range that we have to cover. In the last lecture, for the infinite line, this is plus infinity to minus infinity, we are just integrating it. We are just integrating it, and by taking the limit minus infinity to plus infinity, we can easily calculate. But in this case, we are not using this because we have in a finite line. Let us draw this system again for more clarity. We are having finite line like this. अपने पास जो length है वो finite है, ठीक है ना? Infinite नहीं है. जिसमें एक specific distance है, ये आपने माना था current element. तो जिस करंट से इस पॉइंट पी को आपने क्या निकाली थी, मैग्नेटिकल इंटेंसिटी, इट इज डिस्टेंस r. ओके, मान लीजिए ये पॉइंट z1 है, ये पॉइंट आपका z2 है, और इस पॉइंट पी, इस पॉइंट से इलेक्ट्रिक फील्ड, सॉरी जो मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, ये बन रही है, और इस पॉइंट से आपकी ये बन रही है. ओके, लाइक दिस. ये जो एंगल है, जो करंट एलिमेंट वेक्टर का एंगल है, वो अल्फा है. z1 से जो एंगल है वो अल्फा 1 है, और z2 से जो एंगल बना है वो कितना है, बेसिकली दिस इज अल्फा 2. ओके, हमको इस करंट एलिमेंट जो कि फाइनाइट लाइन में फ्लो हो रहा है, इससे इस पॉइंट पी पर मैग्नेटिक फील्ड लिखनी है. सो लेट अस कंसीडर द कांसेप्ट फर्दर. वी हैव सीन दैट लाइक दिस, द h वेक्टर शुड बी द क्लोज द इंटीग्रल ऑफ द h dz. It should be having the limit of z1 to z2. z1 से z2 तक small element को integral करते हैं पूरी length के along, जो कि एक limit के form में है z1 से z2 की तरफ, तो overall length का इस point P पर magnetic field निकल के आ जाएगा. It should be IR dz a phi cap divided by 4 pi r square z square to the power 3 by. मेरे ख्याल से जहां तक कोई डाउट नहीं है. स्टेप की एक इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए आप पुट कर सकते हैं z इक्वल्स टू r tan अल्फा. दिस पॉइंट इज z, अप टू दिस पॉइंट इज z, एंड दिस इज बेसिकली कॉल्ड एज ए r. सो दिस इज अल्फा इज कॉल्ड लाइक दिस. दिस इज द अल्फा, दिस इज द r, दिस इज द j. सो tan अल्फा इज इक्वल्स टू z इक्वल्स टू tan अल्फा. ओके, we can say that dz equals to r sec square alpha d alpha. Now consider the z square is equals to r square, this is the tan square alpha. Okay, let z equals to z1, then z1 equals to r tan alpha 1 equals to tan inverse z1 upon. Okay,
similarly we can set net, अगर z की वैल्यू अगर z2 है तो z2 equals to r tan alpha 2, alpha 2 equals to tan inverse z2 upon, okay. Put all the values of z1, z2 in the given equation, then we can say that it is going to be like this. H vector is equals to, this is the alpha 1 to alpha 2, the limit from alpha 1 to, this is alpha 2, you see this we have to integrate from alpha 1 to alpha 2. So this is IR, this is R sec square alpha in direction of the A phi d alpha divided by 4 pi R square plus Z square, should be R square plus alpha square. R square plus R square tan square alpha to the power 0. This should be alpha 1 to alpha 2 I d alpha A phi cap R square sec square alpha divided by, this is 4 pi cube sec q alpha, like this. This should be cancelled out, it should be cancelled out. H vector equals to alpha 1 to alpha 2, which is I d alpha A phi cap divided by 4 pi, this is say alpha into, this should be H vector equals to I upon 4 pi r, this is alpha 1 to alpha 2, this we are calling as cos alpha d alpha a phi. So the h vector is equals to I upon 4 pi r sin alpha alpha 1 to alpha 2 a phi cap. H vector is equals to I upon 4 pi r, this we are calling as sin alpha 2 minus sine alpha 1 in direction of the 2 pi. This is the formula for the magnetic field intensity, and similarly we know that B vector equals to mu naught times of the H vector, so B vector equals to mu naught I upon 4 pi r, this should be तो देखा आपने कि इस तरीके से आप मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी निकाल सकते हैं, और इसकी डायरेक्शन बेसिकली कहाँ होगी, ए फाई के अलावा. अच्छा, अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है. बेसिकली इसमें एक कन्वेंशन आता है, साइन कन्वेंशन. हमने बेसिकली निकाल तो लिया है कि किसी भी एक फाइनाइट लेंसेस पॉइंट पी पर कितनी मैग्नेटिक फील्ड होगी, वो अपन ने निकाल ली है. बट देयर इज अ साइन और कन्वेंशन दैट वी हैव टू फॉलो. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू सॉल्व द न्यूमेरिकल. सो फर्स्टली वी विल अंडरस्टैंड द साइन कन्वेंशन. दिस वी आर कॉलिंग एज ए साइन कन्वेंशन. ओके, तो जी साइन कन्वेंशन का ये सिग्निफिकेंस है कि पहले आप लिखते हैं ए फॉर्मूला, इट इज म्यू नॉट आई अपॉन 4 पाई आर, दिस इज साइन अल्फा 2 माइनस साइन अल्फा 1, और डायरेक्शन मान लीजिए इट इज अलोंग द ए पाई. डायरेक्शन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है इधर, इधर इंपॉर्टेंट है अल्फा 1 और अल्फा 2 कहां पर रखे गए. तो जैसा कि अपन ने यहां शो किया था कि अल्फा 1 इज द एंगल विच इज एट ए पॉइंट जेड 1 फ्रॉम दिस ओरिजिन, एंड अल्फा 2 इज द एंगल
which is for the Z2. Okay, कन्वेंशन ये मानेंगे इसमें कि जो अल्फा वन अल्फा टू आ रहे हैं कि इस पॉइंट पी से ऊपर जितने भी पॉइंट्स हैं, तो इसको मैं थोड़ा सा इस तरीके से मानते चलिए, केस वन मान लीजिए, केस वन में आप मान सकते हैं कि मान लीजिए ये कंडक्टर ऐसे रखा हुआ है, जैसे दी कंडक्टर, एंड दिस इज द पॉइंट पी वेयर वी हैव टू फाइंड द इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड, और ये दोनों पॉइंट जो है जोड़ दीजिए। तो हम जानते हैं ये एंगल कितना होगा, दिस इज एंगल इज बेसिकली कॉल्ड एज अल्फा वन एंड दिस इज कॉल्ड एज अल्फा टू। ओके, तो चूंकि दोनों पॉइंट जो एलिमेंट है इस पॉइंट पी से दोनों एंगल ऊपर की तरफ है, तो कन्वेंशन मान लीजिए कि दिस इज पॉजिटिव एंड अल्फा वन इज अगेन द पॉजिटिव क्वांटिटी। ठीक, मान लीजिए केस टू की बात करें, केस टू में आप देख रहे हैं कि एज्यूम कर लीजिए कि ये जो एलिमेंट है वो बिलो द ओरिजिन है, दिस इज द ओरिजिन लाइक दिस, और दिस इज द पॉइंट पी, ज्वाइन कर दीजिए ये दो पॉइंट्स। ये जो पॉइंट है दिस इज अल्फा टू एंड दिस वी आर कॉलिंग एज अल्फा वन, तो अपन ने एज्यूम किया है कि इस पॉइंट पी के ऊपर जितने भी एंगल्स हैं वो पॉजिटिव होंगे, इस पॉइंट के नीचे वो होंगे क्या होंगे, बेसिकली नेगेटिव, सो इट शुड बी द नेगेटिव क्वांटिटी। बट अगर केस कुछ इस तरीके से है, मान लीजिए दिस इज केस नंबर थ्री, एलिमेंट कुछ इस तरीके से रखा गया है, मान लीजिए और इसमें एक एंगल जो है इस पॉइंट पी के ऊपर है, दिस इज बेसिकली अल्फा टू एंड दिस इज वी आर गोइंग एज अल्फा वन, सो जो एंगल इस पॉइंट पी के ऊपर है दैट वी आर एज्यूमिंग एज ए पॉजिटिव, और जो एंगल नीचे है वो कितना है, एज्यूमिंग एज ए नेगेटिव। This is the basic sign convention that we have to follow and we have to use this concept to solve the numerical problems. Okay, I think you will understand the concept. There is one additional concept is there, जो कि gate point of view से बहुत important है, बहुत important मानते चलिए। So we have been giving a star for this. This is the additional concept. और थोड़ा case को और समझने की कोशिश करते हैं कि ये concept क्या है। मान लीजिए कुछ इस तरीके से ये एक कंडक्टर है, ओके, और एक पर्टिकुलर पॉइंट पी है जिस पॉइंट पी पे हमने इलेक्ट्रिक फील्ड प्लस मैग्नेटिक फील्ड निकाली थी, डिस्टेंस यहां से यहां तक इस तरीके से मान लीजिए, और यहां से मैं एक लाइन ड्रॉ कर देता हूं, इस कंडक्टर में करंट फ्लो हो रहा है इधर की तरफ, दिस इज आई, एक पॉइंट ये था, एक पॉइंट मैंने मान लिया बी, इस पॉइंट को मान लीजिए आप ए डैश, इसको पॉइंट को मान लीजिए आप बी डैश। ठीक, अच्छा, इस एंगल को आप मानेंगे अल्फा टू और इस एंगल को आप मानेंगे दिस इज अल्फा वन। इस इन दोनों इक्वेशन को देख के समझ में आ रहा है कि जो अल्फा वन होगा वो नेगेटिव होगा क्योंकि इस पॉइंट पी के नीचे है, और अल्फा टू जो होगा बेसिकली इट इज पॉजिटिव बिकॉज द पॉइंट पी के ऊपर है। ये अपन ने एजम्पशन कन्वेंशन माना है, दिस इज अवर साइन कन्वेंशन, याद रखिएगा, ये अपने को यूज करना है। लेकिन इसके अलावा और क्या हो सकता है, अगर मैं इस पॉइंट पी को रोटेट करने की कोशिश तो करता हूं, मान लीजिए मैं इस पॉइंट पी को यहां ले गया, इस पॉइंट पी को यहां ले गया, इस पॉइंट पी को यहां ले गया, इस पॉइंट पी को इसके ऊपर ले गया, कहीं भी ले गया, तो उसका एनालिसिस कैसे करना है वो अपने को समझना है। तो मान लीजिए पहले अपन पढ़ते हैं केस वन, दिस इज केस वन। केस वन में मैंने पहले एज्यूम, हमने पहले एज्यूम किया है कि ए गोज टू इंफिनिटी एंड देर इज नो चेंज इन बी,
क्या मतलब हुआ? अगर आप ए को ऊपर की तरफ ले जाते हैं, बहुत लंबी डिस्टेंस है कि गोज टू इंफिनिटी, तो जब आप ए को ऊपर ले जाएंगे तो अल्फा टू का क्या होगा? अल्फा टू वो बिकम्स 90 डिग्री, कि यहां पर आप जाएंगे तो अल्फा बढ़ेगा, यहां जाएंगे फिर बढ़ेगा, और ऊपर जाएंगे अल्फा और बढ़ेगा। इस केस में बेसिकली क्या होगा, अल्फा टू बिकम्स 90 और अल्फा वन में कोई चेंज नहीं है, क्योंकि अगर ए पॉइंट को आप शिफ्ट कर रहे हैं ऊपर की तरफ तो जो अल्फा टू की वैल्यू विद रिस्पेक्ट टू पी चेंज होगी, दिस पॉइंट लाइक दिस, दिस इज हैविंग द ए पॉइंट, दिस इज पॉइंट नंबर ए, फिर आप ए को यहां ले गए, फिर अल्फा चेंज हो गया, फिर अल्फा चेंज हो गया, फिर अल्फा चेंज हो गया, तो एट एवरी इंटरवल ऑफ टाइम द अल्फा टू गोज ऑन इंक्रीजिंग। अगर आप ए पॉइंट को इंफिनिटी पर ले गए तो अल्फा टू बिकम्स 90 एंड देयर इज नो चेंज इन द अल्फा वन, सो इट बिकम्स अल्फा वन इक्वल्स टू अल्फा वन। सिमिलरली मान लीजिए सेकंड केस की बात कर रहे हैं, आपने बी को लेगा इंफिनिटी की तरफ, इस बी पॉइंट को लेगा नीचे इंफिनिटी की तरफ और ए में कोई चेंज नहीं है, दैट मींस ए में कोई चेंज नहीं, इसका मतलब क्या हुआ कि बी अगर इंफिनिटी जा रहा है तो अल्फा वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, धीरे धीरे बढ़ेगी, इट बिकम्स 90 डिग्री एंड देर इज नो चेंज इन दी अल्फा टू, इट बिकम्स अल्फा टू। ठीक, तीसरा केस लेते हैं। इन द केस थ्री वी आर एज्यूमिंग लेट ए गोज टू इंफिनिटी एंड बी गोज टू इंफिनिटी, दोनों ही जा रहे हैं इंफिनिटी की तरफ, ये ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, ये नीचे की तरफ बढ़ रहा है, तो अल्फा टू भी बढ़ेगा, अल्फा वन भी बढ़ेगा। एट इंफिनिटी पे क्या होगा, अल्फा टू बिकम्स 90 एंड अल्फा वन बिकम्स 90। क्लियर है? इन दो सिस्टम्स को आप कह सकते हैं, दिस टू सिस्टम बेसिकली कॉल एज सेमी इनफाइनाइट लाइन। जो सेमी बोला बिकॉज इसका एक पार्ट जो है वो इट गोज टू इंफिनिटी, या तो ए जाएगा या बी जाएगा, तो दिस टू पार्ट्स आर कॉल्ड एज सेमी इनफिनिट लाइन। ओके, और अगर दोनों ही पार्ट इंफिनिटी हो गए तो क्या बोलेंगे इसको, इनफिनिट लाइन। ओके, पर याद रखिएगा यहां एंगल की अगर आप बात करते हैं तो इधर जो, चूंकि ये अल्फा वन एंगल इस पॉइंट पी के नीचे है तो इट शुड बी माइनस, एंड सिमिलरली अल्फा वन शुड बी माइनस, यदि अल्फा वन इज माइनस बिकॉज इट इज बिलो द पॉइंट पी। ठीक है जी, नेक्स्ट केस पे आते हैं। यहां हमने एज्यूम किया है कि एक पॉइंट ए डैश भी है, ये पॉइंट बी डैश भी है। मान लीजिए केस फोर की बात करें, एट केस फोर पॉइंट पी चेंजेस टू ए डैश, ये पॉइंट पी धीरे धीरे खिसक खिसक के अगर मान लीजिए ए डैश पर आ जाता है तो आप देखेंगे क्या होगा, अल्फा टू की वैल्यू कम हो जाएगी, धीरे धीरे कम हो जाएगी, तो इट बिकम्स जीरो, अल्फा टू बिकम्स जीरो, और अल्फा वन में क्या आएगा, अल्फा वन चेंज होगा। अगर आप इस पॉइंट पी को यहां ले जाते हैं, इधर ये देखिए यहां दिस इज द पॉइंट पी, अगर आप इस पॉइंट को यहां ले जाते हैं तो अल्फा टू जो एंगल है पी का जीरो हो जाएगा, और अल्फा इट बिकम्स कितना हो जाएगा, दिस इज अल्फा वन डैश, सो अल्फा वन बिकम्स अल्फा वन डैश। ठीक है, केस नंबर फिफ्थ पढ़ते हैं। मान लीजिए पी को मैं बी डैश की तरफ ले गया, दिस इज द पॉइंट बी डैश, इस पी को किसका किसका के आप बी डैश की तरफ ले जाते हैं तो कुछ इस तरीके का केस बनेगा, दिस इज बी डैश, दिस इज पॉइंट पी। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि जब P को यहां ले जाएंगे तो जो अल्फा वन था, दिस इज अल्फा वन, वो क्या हो जाएगा, जीरो, अल्फा वन बिकम जीरो, एंड देयर इज एंगल विच वी आर कॉलिंग एज ए अल्फा टू डैश, तो अल्फा टू बिकम्स अल्फा टू डैश। ठीक, लास्ट और वेरी इंपॉर्टेंट केस जो है अपने को समझना है कि मान लीजिए P एट को ले गया मैं P डैश की तरफ, या आप P को ले गए P डबल डैश की तरफ। अब P डैश और P डबल डैश कहां पर है, तो दिस इज द पॉइंट P डैश, दिस इज द पॉइंट P डबल डैश। अगर ये पॉइंट P यहां आ जाता है,
या फिर ये पॉइंट पी इस पोजीशन पे अगर आ जाता है, तो इस पोजीशन पे आप देखेंगे ना तो अल्फा वन है, अल्फा वन बिकम जीरो, अल्फा टू बिकम जीरो, सो वी हैविंग दी एच बिकम्स जीरो। ठीक, तो इसमें याद रखिएगा कि दीस आर दी बेसिक कंडीशंस इन ऑर्डर टू सॉल्व द न्यूमेरिकल। ये पॉइंट भी कहीं भी हो सकता है जी, ये पॉइंट पी चाहे यहां पर हो, ये पॉइंट पी चाहे यहां पर हो, ये पॉइंट पी चाहे इस पॉइंट पर हो, चाहे इस पॉइंट पर हो, चाहे जो लाइंस है वो इन्फिनिटी चले जाए। ए पॉइंट चला गया इन्फिनिटी पर तो ये कंसेप्ट यूज करेंगे, बी चला गया तो यूज करेंगे। ठीक, तो दीस आर दी बेसिक एलिमेंट्री कंसेप्ट इन ऑर्डर टू सॉल्व द न्यूमेरिकल्स ऑफ दिस टाइप ऑफ द कंडीशन वेयर दी हैविंग द फाइनाइट लेंथ and we have to find a magnetic field intensity or a density at a particular point P, which is the region around this plate, or we can say it is a straight long conductor. Till now we have discussed so many things, and in the next class we will discuss about the numerical part regarding these concepts. These concepts are very important. Some of the good questions are may be asked, or it was asked in the GATE examination, and a lot of objective questions will be covered by considering this all the cases. So go through it in a very so we have to patience or manner, and after some time you will observe the basic importance of this concept. Thank you.